मीमुटी वाटरफॉल है। स्टे कहाँ है मतलब नहीं वो जगह का नाम है। हाँ सही बात। अच्छा पड़ियारतरा फुल टी प्लांटेशन। दिस राइट साइड में बोचे 1000 एकड़ फुल रिसोर्ट्स है, ज्वेलरी शॉप है, टी फैक्ट्री है। पीछे देखा चूड़ी शॉप है। असली टी गार्डन यही लग रहा है मुझे तो। हाँ असली यही है। ब्लैक पेपर है। काली मिर्ची है। काली मिर्ची है। ओह ब्लैक पेपर। हमको तो यही लग रहा था यही है, वो नकली था। नकली नहीं लेकिन वो एक व्यू होता है ना। काली मिर्ची है। हाँ ग्रीन यस ब्लैक हो जाता है।
ये मैंने देखा दीदी के घर पे है। अरे ये तो पेड़ दिख रहा है। वो ग्रीन ग्रीन तोड़ोगे ना और रख के फिर ब्लैक ब्लैक हो जाएगा। धूप में सुखाना पड़ता है। नहीं, मैंने तो बैग में रखा था, बैग में ही हो गया था मेरा। निकाल अच्छा टूट जाता होगा तो अपने से ही सूखने बड़ा जैन सिंह है एको पर गए हाँ वही तो स्विंग डूइंग